तो हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग? आज तो आज हम लोग खेलने जा रहे हैं 15 डेज 15 वीडियो का पहला गेम। और ये बस एक ही गेम का होने वाला है, न्यू गेम का है। हम लोग रोब्लॉक्स में आ रहे तो रोब्लॉक्स में बनाएंगे। बहुत ही चल रहा है, ट्रेंडिंग चल रहा है ये बहुत ही गेम। और ये सकते हैं इधर पर ट्रेंडिंग पे चल रहा हो। इस पर क्या कर रहा होता है, कीबोर्ड पे चल रहा होता है, समझ रहे हो भाई? कीबोर्ड पे चलना होता है, रियल लाइफ में होता तो समझ रहे हो भाई? अरे भाई साइड से इसकी मुझे ट्रिक पता चल गया। पहले मैं उधर रुक के जाता था, अबे हटना। पहले मैं उधर रुक के जाता था, लेकिन अब मैं साइड से भी जाता तो हो जाता। ठीक है, इजी नॉर्मल इंसान होगा तो इधर से जाएगा, लेकिन हम ओरा प्लस करने वाले इंसान। अरे भाई, जिंदगी में एक गलती हम सबसे होती है। अब तो ओरा प्लस होगा। सीधे रास्ते से जा रहा हूँ मैं। मुझे नहीं बनना जो ही मजा है। सीधे रास्ते से जाएंगे। ये तो ऐसे करके रखो भाई। ओह, अरे भाई लग रहा है कि शिफ्ट दबाया हुआ है बंदा। अरे यार, ये जंप का बटन नहीं हो पा रहा, क्योंकि इस कैमरा में रहते हैं तो। और इस स्टेज पे जंप, अरे भाई एक विन क्यों ले ली मैंने? इस पे जंप करने वाला है, लेकिन मुझे जंप करने की ज़रूरत ही नहीं है। देखो कैमरा अब तो ठंडी हो रहा ना। अरे अभी तो कुछ तस्वीर नहीं चाहिए। ये फर्स्ट वीडियो 15 डेज 15 वीडियो का। तो बहुत लोग पूछ रहे थे 15 डेज क्यों भाई, जल्दी से ये खत्म हो।